वो इन्हें फायदे में पड़ जाती है। जब वो तैयार हो जाती है 2 साल बाद तो दूध देती है। कितने में देगा? ये जो खड़ा हुआ है बैठा हुआ भी है। ये जो देखे इसके ऊपर वो पानी आ दिया है। हाँ ठंडा कर दिया इनको। यो खुला हुआ का सही दे वो खुला। हाँ कसान गढ़ी का ना सही। अंकल कहाँ गए? वो सीनियर सिटीजन वो मेरे ख्याल में अंदर चले गए।